हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू माय चैनल, वेलकम टू माय ब्लॉग्स। देखिए, आज कितनी तेज़ बारिश हो रही है। लग रहा है कि आज मैं शॉप पे नहीं जा पाऊँगी और वकील साहब भी कोर्ट नहीं जा पाएंगे, तो लगता है कि आज घर में ही रहना पड़ेगा। और आज विश्वकर्मा पूजा भी है, गणेश वो अनंत है, तो अनंत पूजा है, तो लगता है कि घर में ही बहुत सारे काम हैं। तो मैं ज़्यादा नज़दीक से भी नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि बारिश हो रही है। मोबाइल पर पानी के छींटे पड़ेंगे, खिड़की खोलना भी मुश्किल है। तो आज दुकान जाना ऐसा लग रहा है कि मुश्किल है। देखिए कितने घनघोर बादल है, बारिश है, तेज़ हवाएं हैं, तूफान जैसा है, लाइक दैट साइक्लोन, जैसे साइक्लोन है। तो देखिए, कल भी नहीं जा पाई और आज भी नहीं जा पाएंगे। कल तो पटना से आए हैं, पटना गए थे। आज कल भी दुकान बंद थी और आज भी ऐसा मौसम है, तो लग रहा है कि दुकान बंद ही रहेगा। देखिए कितना खूबसूरत जगह हुआ है मौसम। तो मैं खिड़की बंद करती हूँ, बहुत तेज़ आ रही है छींटे बारिश की, इसीलिए। और इधर का भी देखिए नज़ारा कुछ इस तरह से है। तो बारिश बहुत तेज़ हो रही है, बारिश रुकने का नाम नहीं ले रहा है। और ये देखिए खेतों में पानी भर गए हैं, क्योंकि वो पीछे से जितने भी घर है उधर का रास्ता इधर से ही जाता है। ये शॉर्टकट रास्ता पड़ता है हम लोग का, तो हालांकि आगे से ये हमारे घर के पीछे वाले साइड है, तो इसीलिए हम लोग को उधर से कोई मतलब नहीं आने जाने का। हम लोग को तो सामने से है, रोड बन गया है, लेकिन उधर के लोगों के लिए अभी थोड़ी सी दिक्कतें हो जाती है, इसीलिए। हालांकि उधर से मेन रोड है, मेन रोड से जाएंगे थोड़ा लॉन्ग डिस्टेंस पड़ता है, इधर से शॉर्टकट पड़ता है। ये देखिए गाइस, कितने छत पे है। अब छत का नज़ारा है, ये देखिए कितने सारे बारिश भर गए हैं। ये देखिए सारा व्यू। मोबाइल कैमरा पे पानी आ रहा, माइक पे पानी आ रहा है, इसलिए मैं ज़्यादा बाहर निकल नहीं सकती हूँ। मैं एक छोटे से छत से आपको दिखा रही हूँ घर का नज़ारा। वो देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा है ना। बारिश का आप भी आनंद उठाइए। ये देखिए दूर दूर तक घनघोर बादल है, अंधेरा है, बारिश रुकेगा नहीं। वो ज़रा गाना थम के बरस, वो सावन थम के बरस रही है आज। देखिए कितनी तेज़ बारिश हुई है। ओके गाइस, अब मैं रखती हूँ, मुझे खाना भी बनाना है। तो ओके, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय ब्लॉग्स।